अस्सलाम वालेकुम। आज मैं मटन सीख कबाब बना रही हूँ जो कि बहुत कम स्पाइसेस के साथ बहुत मज़े के बड़े सॉफ्ट जूसी और कम स्पाइसेस के साथ और अपने ओरिजिनल फ्लेवर के साथ होंगे। तो इसके लिए जिन जिन चीज़ों की ज़रूरत है वो कुछ इस तरह है। मैंने मटन का कीमा लिया है जो कि फ़ैट के साथ है। तो जब भी सीख कबाब बनाएं या चपली कबाब बनाएं तो थोड़ा सा अगर फ़ैट शामिल हो तो बहुत अच्छे कबाब बनते हैं। तो ये तकरीबन 400 ग्राम है और 1 पाउंड के करीब है। और इसके अलावा मैंने एक छोटे साइज़ का प्याज ले लिया है और थोड़ा सा धनिया लिया है। और इसके अलावा ये 2 मैंने सब्ज़ मिर्चें ली हैं। ये बहुत हॉट वाली मिर्च है, थाई रेड चिली है और ये नॉर्मल है तो मैंने 2 ले ली हैं। अपने स्पाइस लेवल के हिसाब से आप ले लें। 2 मैंने ब्रेड स्लाइसेस लिए हैं तो 2 या फिर 1.5 के करीब मैं इसमें डालूँगी। और जो स्पाइसेस हैं उनमें 1 टीस्पून नमक ले लिया है, 1.5 टीस्पून मैंने क्रश्ड रेड चिली ले ली है, ½ टीस्पून गरम मसाला पाउडर लिया है, 1 टीस्पून ज़ीरा पाउडर है और इसके अलावा ये 1 टेबल स्पून कुटा हुआ धनिया है। इसको मैं थोड़ा सा कूट लूँगी और जो ज़ीरा है वो भी इसमें शामिल करके इसको मोटा मोटा सा हमने पीस लेना है, कूटना है, इसको ग्राइंड नहीं करना। इसको मैं आपको दरदरा सा कूट के तो शामिल करना है हमने। मैं कूट लेती हूँ। तो ये देख लें, इसको मैंने मोटा कूटा है। अब हम कबाब बनाते हैं। अब मैं चॉपर के अंदर प्याज शामिल कर दूंगी, साथ ही धनिया और हरी मिर्च, और हम इसे चॉप कर लेंगे। अब मैं इसमें ब्रेड के स्लाइसेस भी डाल दूंगी। चाहे तो आप साइड्स इसकी रिमूव कर लें। साइड्स में इसकी रिमूव करके तो ब्रेड के स्लाइसेस डाल देती हूँ। इसको भी चॉप कर लेंगे। अब इसमें कीमा भी डाल देंगे और इसको भी एक दफ़ा चला लेंगे ताकि सब चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएं। और स्पाइसेस जो हैं, नमक, कुटी हुई मिर्च और जो गरम मसाला है ये भी शामिल कर दूंगी। धनिया वगैरह हम बाद में शामिल करेंगे। तो ये कीमा बहुत अच्छे से पिस गया है, इसको अब हम निकाल लेंगे और इसके अंदर अब धनिया और ज़ीरा भी मिक्स कर देंगे। तो जो इसमें हमने ब्रेड डाली है वो उसे ना सिर्फ सॉफ्ट करेगी बल्कि जो प्याज का जो मॉइस्चर है जो है उसमें उसको भी ये बैलेंस करेगी। तो ना तो इसको बहुत ज़्यादा इसको पतला मिक्सचर को होना चाहिए और ना ही बहुत सख्त सा होना चाहिए ताकि हमारे सॉफ्ट कबाब बने। ब्रेड की जगह आप इसमें चने की जो भुनी हुई चने की दाल है उसका पाउडर भी डाल सकते हैं। तो अब हम कबाब बना लेते हैं। तो आप हाथों पे ऑयल या फिर पानी लगाकर तो आप थोड़ा सा मिक्सचर लेकर उसको पहले इस तरह इकट्ठा करें। फिर आप सुराख ले सकते हैं या कोई भी स्टिक या स्ट्रॉ ले सकते हैं और उसके ऊपर आप इसको इस तरह सीख कबाब की शेप दें और पतला ही रखें, बहुत मोटा ना रखें। पानी का थोड़ा सा हाथ लगाएं और कोशिश करें कि बैलेंस हो कबाब, साइड से भी और दरमियान से भी। तो देखिए
ये हमारा सीख कबाब तैयार है और इसी तरह मैं बाकी भी तैयार करती जाऊंगी। तो इसलिए इस तरह हमने पतले और लंबे कबाब बना लिए हैं और अब इसको हम ग्रिल पे भी बना सकते हैं या ओवन में। तो मैं इसको इस वक्त पैन में बना रही हूँ बहुत कम ऑयल के साथ। तो हम इसे बनाना शुरू करते हैं। अब पैन में मैंने तकरीबन 1 टेबलस्पून ऑयल शामिल कर लिया है। ज़्यादा ऑयल नहीं डालना क्योंकि जो कीमा है उसमें भी फैट शामिल था। और उसमें अब हम ये सीख कबाब फ्राई कर लेंगे। फ्लेम हम मीडियम रखेंगे, ना बहुत कम और ना ही बहुत तेज। वक्फे से इसको हम पलटते जाएंगे और सारी साइड से इसको पका लेंगे। तो कबाब तैयार हो गए हैं। आप ये देख सकते हैं कि जो फैट इसके अंदर शामिल था उसका वो फैट भी थोड़ा बाहर आ जाता है और उसी के अंदर ये फ्राई हो जाते हैं और फैट की वजह से बहुत मॉइस्ट रहते हैं। तो बाकी कबाब भी इसी तरह फ्राई कर लेंगे। ये बहुत सिंपल से कबाब हैं और सिर्फ 10 मिनट में तैयार हो जाते हैं। तो ये कबाब भी हो गए हैं, इनको भी हम निकाल लेंगे। तो मटन सीख कबाब तैयार हो गए हैं जो कि बहुत मज़े के बने हैं और बहुत सॉफ्ट हैं। मैं आपको एक तोड़ के दिखा देती हूँ कि कितना मॉइस्ट और सॉफ्ट है और अच्छी तरह अंदर से कुक है। बहुत कम स्पाइसेस के साथ बनाया है लेकिन बहुत मज़े का। तो आप भी इस रेसिपी को ट्राई करें और अगर आपको पसंद आए तो लाइक कर दें। आइंदा आपके साथ किसी नई रेसिपी के साथ फिर मुलाकात होगी। उस वक्त तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अगर आपने अब तक मुझे सब्सक्राइब नहीं किया तो इस रेड बटन को प्रेस करके सब्सक्राइब कर दें। ये बिल्कुल फ्री है और इस बेल आइकन को भी क्लिक कर दें। इससे आपको मेरे आने वाली हर वीडियो फ़ौरन मिल जाया करेगी।